वेलकम फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रोडक्टिव कफ यानी कि बलगम वाली खांसी की दवाइयों के बारे में। इन दवाइयों में क्या क्या आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो है टर्बुटालिन, एम्ब्रोक्सल, गुआइफेंसिन और लेवोसाल्बुटामोल। इनके डिफरेंट कॉम्बिनेशन की कुछ सिरप आपके सामने रखी हुई है। इनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में जानेंगे, इनके डोजेस के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ इन शॉर्ट में इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में भी हम जानेंगे। और डिफरेंट काइंड के जो ब्रांड्स हैं, किस ब्रांड नेम के साथ आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी, उस बारे में भी बात करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो लोग मेडिसिन सीखना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो आप देख रहे हैं मेडिसिन ज्ञान चैनल और मेरा नाम है निरंजन बर्मन। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे रेड सब्सक्रिप्शन के बटन को टच करके जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर दें, जिससे आने वाले न्यू अपलोड्स की जानकारी आप तक सबसे पहले मिल सके। और भी वीडियोस देखने के लिए आप प्लेलिस्ट और वीडियो सेक्शन में इस वीडियो को फिनिश करने के बाद देख सकते हैं। वेलकम फ्रेंड्स, वीडियो के इस सेक्शन में हम प्रोडक्टिव कफ सिरप में प्रयोग किए जाने वाले मेडिसिन टर्बुटालिन, ब्रोमेक्सिन, लेवोसाल्बुटामोल, गुआइफेनेसिन, एम्ब्रोक्सल के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं टर्बुटालिन के बारे में। टर्बुटालिन का प्रयोग एक्यूट ब्रोंकोस्पैस्म और सीवियर ब्रोंकोस्पैस्म में किया जाता है। वयस्कों में ये 2.5 mg से 3 mg तक दिन में 3 बार और यदि आवश्यकता पड़े तो 5 mg तक दिन में 3 बार भी इसको बढ़ाया जा सकता है। बच्चों को ये 75 mcg प्रति केजी वेट के हिसाब से दिन में 3 बार दिया जाता है और साथ ही साथ 7 साल से ऊपर के सभी बच्चों को ये 2.5 mg दिन में 2 से 3 बार दिया जाता है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। टर्बुटालिन एक ब्रोंकोडायलेटर है और फेफड़ों में उपस्थित श्वास नलियों को फैलाने का काम और उस पर आराम पहुंचाने का काम करती है, जिसमें एस्थमा, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और एम्फाइसीमा मरीजों को सांस लेते वक्त होने वाले कष्ट को भी ये दूर करती है। प्रेगनेंसी में इस दवा को बिल्कुल ना दें। हार्ट डिजीज, हाइपरटेंशन, हाइपरथायरॉयडिज्म, हिस्ट्री ऑफ सीजर वाले मरीजों को इस दवा को सावधानी और कम मात्रा में देना चाहिए। हाथ पैरों में कंपन होना, खासकर हाथों में कंपन होना, डिजीनेस, चक्कर आना, एंजाइटी, स्वेटिंग, नोजिया, मितली जैसा महसूस करना, वोमिटिंग, टैकीकार्डिया और पल्पिटेशंस कुछ एक साइड इफ़ेक्ट्स है जो इस दवा को लेने के बाद आप महसूस कर सकते हैं। ब्रोमेक्सिन यह एक म्यूकोलाइटिक मेडिसिन है जिसका काम गाढ़ा और चिपचिपे बलगम को पतला करना होता है। वयस्कों में 8 mg से 16 mg तक दिन में 3 बार। बच्चे जिनकी उम्र 2 से 6 साल हो 2 mg दिन में 3 बार दिया जा सकता है। साथ ही साथ 6 से 12 साल के बच्चों को 4 mg दिन में 3 बार दिया जाता है। ब्रोमेक्सिन म्यूकस को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी के साथ बलगम का बाहर निकलना संभव हो जाता है। ब्रोमेक्सिन म्यूकस सेक्रेटरी सेल द्वारा उत्पन्न होने वाले म्यूकस पर शुरुआती दौर में ही काम करना शुरू कर देती है। ब्रोमेक्सिन म्यूकोइड स्पुटम में उपस्थित एसिड म्यूकोपॉलीसैकेराइड स्ट्रक्चर को नष्ट करती है, जिससे बलगम का गाढ़ा होना संभव नहीं होता और पतला बलगम उत्पन्न होता है जो खांसने पर आसानी से निकल जाती है। पेप्टिक अल्सर के रोगियों और एस्थमा पेशेंट्स, गंभीर लीवर किडनी समस्या वाले मरीजों को अतिरिक्त सावधानी में ये दवा दी जानी चाहिए। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिस्टर्बेंस, हेडेक, डिजीनेस, स्वेटिंग, स्किन रैशेस कुछ एक कॉमन साइड इफेक्ट्स है। इसके अलावा भी यदि आप कोई साइड इफेक्ट महसूस करें तो अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। लेवोसाल्बुटामोल एस्थमा और सीओपीडी के रोगियों में खांसी में आराम पहुंचाती है। यह एक ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन है। वयस्कों और बच्चे जिनकी उम्र 12 साल से ऊपर हो 1 से 2 mg यानी कि 5 से 10 ml तक दिन में 3 बार दिया जा सकता है और बच्चे जिनकी उम्र 6 से 11 साल है 1 mg या फिर 5 ml दिन में 3 बार दिया जा सकता है। लेवोसाल्बुटामोल श्वास नलियों में उपस्थित स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करती है, साइक्लिक AMP कंसंट्रेशन को बढ़ाती है, मास्ट सेल द्वारा उत्पन्न होने वाले मेडिएटर्स को भी रोकने का काम ये करती है। प्रेगनेंसी, किडनी प्रॉब्लम और लीवर प्रॉब्लम में अपने डॉक्टर की सलाह से ही इस दवाई को दें। ब्रेस्ट फीडिंग और ड्राइविंग करते वक्त इस दवा को यदि प्रयोग करते हैं तो कोई समस्या नहीं है। गुआइफेनेसिन कफ और बलगम में आराम देने के लिए उपयोग में ली जाती है। ये एक एक्सपेक्टोरेंट है। 100 mg से 400 mg प्रत्येक 4 घंटे में वयस्कों को दी जाती है। बच्चे जिनकी उम्र 6 महीने से 2 साल तक है 25 से 50 mg तक प्रत्येक 4 घंटे में दी जाती है। 2 से 6 साल तक के बच्चे को 50 mg से 100 mg प्रत्येक 4 घंटे में और साथ ही साथ 6 से 12 साल तक के बच्चों को 100 से 200 mg तक प्रत्येक 4 घंटे में दी जाती है। गुआइफेनेसिन बलगम की विस्कोसिटी को कम करती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक सिक्रेशन फ्लो को भी बढ़ाने का काम करती है और साथ ही साथ सीलियरी मूवमेंट की वजह से बलगम लंग्स से बाहर निकालने में यह सहायक है। एम्ब्रोक्सल एक म्यूकोलाइटिक मेडिसिन है जो फेफड़ों में बनने वाली बलगम को पतला करती है, जिससे खांसने पर बलगम आसानी से फेफड़ों से बाहर निकल जाती है। यह दवा 30 मिनट बाद अपना असर दिखाना शुरू कर देती है।
30 mg से 120 mg प्रतिदिन 2 से 3 बार में बराबर भागों में बांटकर वयस्कों को दिया जाता है। बच्चे जिनकी उम्र 2 वर्ष तक है 2.5 ml तक दिन में 2 बार दिया जाता है। 2 से 5 साल के बच्चों को 2.5 ml दिन में 3 बार और 5 साल से ऊपर के बच्चों को 5 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जाता है। एम्ब्रोक्सोल 2 प्रकार से काम करती है, एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिक एजेंट के तौर पर। एक्सपेक्टोरेंट के तौर पर यह सर्फेक्टेंट सिंथेसिस को स्टिमुलेट करती है, जिसके कारण ब्रोंकियल सिक्रेशन को बढ़ावा मिलता है। म्यूकोलाइटिक एजेंट के तौर पर यह एसिड म्यूकोपॉलीसेकेराइड फाइबर्स को तोड़ देती है, जिससे बलगम की विस्कोसिटी कम होकर पतली हो जाती है। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में इस दवा को डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए। वॉमिटिंग, नोजिया, अपसेट स्टोमक, इंक्रीज्ड कफिंग कुछ एक कॉमन साइड इफेक्ट्स है। इसके अतिरिक्त भी यदि आप कोई साइड इफेक्ट महसूस करें तो अपने डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। एक जरूरी सूचना, डायबिटीज पेशेंट को कफ सिरप देते वक्त शुगर फ्री हो, इस बात का ध्यान जरूर रखा जाए। अभी आपके सामने कुछ ब्रांड्स स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं जो विभिन्न प्रकार के कॉम्बिनेशंस को मिलाकर बनाया जाता है। ये सभी बलगम वाली खांसी में प्रयोग किए जाते हैं, बट पेशेंट की कंडीशन और उसकी बीमारी को देखकर ही इन दवाइयों को डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। जो भी दवाई आप लें डॉक्टर की सलाह से ही रिकमेंडेड डोज के अनुसार लें। उम्मीद करता हूँ प्रोडक्टिव कफ यानी बलगम वाली खांसी पर यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को जरूर शेयर करें जिससे किसी और को भी ये जानकारी वक्त पर मिल सके। अगली वीडियो में हम बात करेंगे सूखी खांसी में प्रयोग होने वाली दवाइयों की। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, वरना अगली वीडियो आप मिस कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मेडिसिन ज्ञान चैनल और मेरा नाम है निरंजन बर्मन। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।